किसका घर है, किसका घर है, किसका घर है। आज हम सेलिब्रेट करने वाले क्रिसमस एंड दिस इज द चर्च, यू कैन सी। ये व्लॉग ना आपके गर्लफ्रेंड को भी भेज देना। हाय सोनी बनू, हाय। आई बिलीव I can fly. आई बिलीव I can fly. Good morning campers, welcome back to another day of my life, and I'm cutting my this hair just to save the 100 rupees, and the hair salon person is right here, Mr. BSK vlog. What's up man? What's up? यहाँ पे मैं एक चीज रिवील करने वाला हूँ। God damn it guys, guess the price, guess the price. See, पहले इसका थोपड़ा देखो, ठीक है, डिजाइन देखो, और this is like totally light, you can see like a pinky finger lift. Guys, let me reveal the price here, okay? It cost more than a lakh. भाई 1 लाख का साइकिल, are you serious? हालांकि हमारे पास सस्ता थपरी क्रॉस फायर है 17 लाख का, बट भाई ये रियल का 1 लाख, वाओ bro. Hey guys, this guy, the camera guy is right here, expensive bro. अगर ये देखो, अगर इसका हर चीज दिखाने लगा ना, oh my god, out of world. This is always on sport mode. यहाँ पे एयर सस्पेंशन है भाई, भाई इतना स्मूथ ब्रेक तो ओहो। और ये भी देखो, ये कितना स्मूथ चलता है, ये देखो, effortlessly, literally. Guys, 1 लाख का साइकिल, oh my god, मैं पागल हो गया भाई, ओ भाई, ओ देखो कितना बढ़िया चलता है, स्पोर्ट मोड है भाई इसका। ये हैंडल देखो कितना लंबा है, जस्ट लाइक अ बुलेट ड्यूड, ओह माय गॉड डैम सन। भाई लाइफ में पहली बार इतना महंगा साइकिल में अपना पिछवाड़ा रख रहा हूँ, लिटरली। भाई क्यों इतना महंगा है तू भाई, 1 लाख नहीं, हालांकि बहुत महंगे महंगे साइकिल्स होते हैं, है ना? हाँ भाई, बट this is the most expensive cycle I have ever ride. भाई 1 लाख 100,000। भाई तू पागल है क्या? नहीं इधर ले, ये फोन ले, इधर, यहाँ पे, इधर ले भाई, तू इधर आइयो, यहाँ पे आ, इधर आ, तू पागल है? नहीं भाई, हाँ हम क्रेजी है भाई। 1 लाख को साइकिल तक किना इसने, ठीक है, खरीद लिया, कोई बात नहीं, बट इसने रिपेयर करते वक्त मोर देन 80,000 अभी तक एक्सपेंस किया है। क्या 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 चेंज किया अभी तक? ये मैंने अपग्रेड किया है। अच्छा, ये अपग्रेड किया है, बोलते इसको। हाँ। और ये बॉटम ब्रैकेट। ओ क्या बोला? बॉटम ब्रैकेट। ओ बॉटम ब्रैकेट, हमारे साइकिल में तो कुछ नहीं होता है साला। ये वजह से स्मूथ होता है। ओ इधर दोनों साइड बेयरिंग होता है। हाँ हाँ। और फिर इधर ये चेन रिंग, इसको चेन रिंग बोलता है, ये भी चेंज किया है, चेन चेंज किया है। सस्पेंशन एंड इट कॉस्ट लाइक 25,000। ओए ओए ओए, रुक रुक, क्या बोला, क्या बोला, कितना? इट कॉस्ट 25,000 भाई। अब ये बिगड़ने वाला है, अगर ये बिगड़ा तो मेरे को फिर 35,000 वाला चाहिए चाहिए होगा। और फिर मैंने ये ब्रेक भी चेंज अगर फिर से ये सस्पेंशन चेंज करना पड़ा तो भाई ही इज प्लानिंग टू गेट द सस्पेंशन विच कास्ट ऑफ 35,000। अरे भाई एक चीज बता दे, तेरे पास कौन सा फोन है? ए बता बता, चलो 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 चलो। भाई मेरे पास Redmi Note 7। झूठ बोल रहा है, झूठ बोल रहा है, झूठ बोल रहा है भाई। इसके पास 13 Pro Max है। कितना का खरीदा था बता? 2.5 लाख? कितना पड़ता है, कितना? वो सिर्फ 2,06,000। ओह 2 लाख का फोन भाई, 1 लाख का साइकिल भाई। इसके पास बाइक भी है वहाँ पे, नो वरीज। बुलेट, दैट्स माय बाइक। ये भाई पता नहीं ये कब से ये म्यूजियम में पड़ा हुआ है एक बाइक, वो चलता है एक्चुअली। हाँ चलता है, वो अभी भी चलेगा। ओह हम चला सकते हैं क्या? सो ही इज मिस्टर भवेंद्र, इसका भी चैनल है, ये साइकिलिंग करता है भाई। हम डिस्क्रिप्शन में लिंक देते थे। एंड डेफिनेटली आज हम एक म्यूजियम वाला बाइक स्टार्ट करने वाले,
हालांकि मुझे बाइक चलाना नहीं आता है। This is legendary bike from my great grandfather to ओह ये my father, यस father's father, ओ फादर्स बाप का बाप का बाप का बाप brother, and now it's क्या बोला? बाप का बाप का बाप का ब्रदर। ए भाई ये भाई क्या बोल रहा है? यहाँ पे थोड़ा क्रैक भी हुआ है, नो वरीज। भाई ये अंदर क्या कर रहा है मुझे पता नहीं। ही इज गोइंग टू गेट द की। भाई जल्दी लेके आओ, थोड़ा हम यहाँ पे प्राइवेसी मेंटेन कर रहे हैं। क्या है? so this is the legendary key. ओह ओके। भाई ये मुझे कंप्लेन कर रहा है लिटरली। क्या बोल रहा है कि साइकिल तूने हाफ पैंट पहन के चलाया। अभी भाई ये म्यूजियम वाला बाइक हम चलाने नहीं देते। जाकर जैकेट और ट्राउजर पहन के आ। देखो भाई, देखो, देख रहे हो, देख रहे हो? ओके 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 ओके, क्लाइम ऑन डूड। यस हाँ, एक केक। Petrol off it. अच्छा ओके ओके, पेट्रोल ऑफ है। ओके Let's try. लेट्स गो। हाँ हाँ, चैलेंज, वन किक चैलेंज। थ्री टॉप थ्री। ओके, टू मोर, वन मोर, वन मोर। भाई म्यूजियम वाला है ना, तो इसलिए नहीं चल रहा है। ओके ओके ओके, हे हाउ यू फीलिंग? गुड, ऑलराइट। दूसरा बाइक वहां पे, एक और स्कूटर है। पीएस के ब्लॉग ने ऑफिस लेके गया है। इसका नाइट ड्यूटी है भाई। ओह माय गॉड, हम ये परदादा को चला रहे हैं अभी। लेजेंड इज ऑन द रोड। थोड़ा हम लुक्स भी दिखाएंगे कैसा दिख रहा है ये, और हम भी ट्राई करेंगे चलाने के लिए। हमको आता तो नहीं है, बट बाइक चलाना भाई एक कोई सा बड़ी बात नहीं है। हमारे पास भी क्रॉस वायर है 17 लाख का है ना। अगर अभी पेट्रोल खत्म हुआ ना तो साला तू धक्का मार लेना भाई, मैं नहीं मारने वाला हूँ। धक्का मारने का कोई जरूरत नहीं है। अच्छा। क्योंकि राजा ब्रदर यो आँख से उसको ओ भाई हमारा रोस्ट होता हुआ है यहाँ पे। के पास इनफ पेट्रोल नहीं है, तो इसके लिए हमको चोक दबाना पड़ता है इधर। चोक, दिस इज कॉल्ड चोक। चोक, ओ चोक। इसे करके और एक किक में स्टार्ट हो जाएगा। चोक भाई, चोक का वो हाइवर क्या होता है? आई डोंट नो। चोक का होता है चोक। यहाँ से क्या होता है? यहाँ से फ्यूल पास होता है इंजन में। ओके ओके। अच्छा, गियर जब चेंज करना पड़े तो भाई उसको इसको क्लोज करना पड़ेगा ना। अच्छा, फिर गियर चेंज करके, गियर चेंज करना मतलब हाई स्पीड ना। ओके गाइस, आई एम ऑन द बाइक नाउ एंड स्टैंड अप एंड ऐसे ना। हाँ, उस चाबी का क्या चाबी करना है? ऑन है क्या? हाँ वो ठीक है। इसको किक मार के यहाँ पे भी दबाना है ना। उधर नहीं दबाने का। हाँ ऐसे। हाँ भाई। भाई नहीं जाएगा आगे? नहीं भाई, अभी गियर में नहीं है ना। आर यू सीरियस? यस। नाइस किक मैन, नाइस किक। गियर शिफ्ट करने का, एक गियर में डालने का। हाँ, आर यू आर रेडी? नाउ यू कैन गो। Guys, get me a girlfriend. Oh, the accelerator is very sensitive. अरे भाग रहे, अरे भाग रहे। अरे भाई इधर से नहीं करने का। कैमरा में अब ये ठोक देगा भाई यार। भाई मजा ले रहे। You can shift the gear. क्लच दबाने के बाद, if you want to shift the gear, you have to pull the clutch. स्पीड बढ़ाने के बाद आपको गियर शिफ्ट करना होता है। ओ क्लच दाब के, क्लच दबाने का। झंडे भाई नल्ला हूँ मैं। थोड़ा यहाँ पे क्या है यार, हमारा पतला सा लेग में। ओह शिट, मेरा पैर देख सकते हो ये भाई कितना छोटा है। एक क्या है भाई, ये पोलियो पोलियो हुआ था क्या? पोलियो, हाँ ये पूरा मुर्गी को पोलियो हुआ था क्या? हमारा ये छोटा है बट दूसरा चीज बड़ा है।
समझ रहे हो? समझ रहे हो? अरे हम टॉक्सिक भाई बकचोदी करते रहते हैं कभी कभी. Anyway guys, आज के लिए इतना ही. Thank you so much for watching this vlog. Until then, see you on next. Bye bye. And yes, I believe I can fly. I believe I can fly.